नमस्कार दोस्तों। मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक बहुत ही अच्छा वीडियो जो एसएससी, रेलवे और हर एग्ज़ाम के लिए बहुत ही आपके लिए हेल्पफुल होगा। दोस्तों, आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। चलो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं कि कैसे अपने इन ट्रिकों को याद रखना है। तो सबसे पहले अपने को दोस्तों याद रखना है कि इन धातुओं को सिंपल वे में कैसे बोलते हैं, किस नाम से बोलते हैं। जैसे कॉपर को अपने सिंबल में लिखते हैं Cu। कॉपर या तांबा एक ही नाम है इसके। और जिंक या जस्ता, इसके एक ही बोले, इसको जिंक बोले या जस्ता बोले। जैसे टिन को Sn, लेड या सीसा, इसको लिखते हैं अपन Pb। निकिल को Ni, क्रोमियम को Cr। तो इसी को ध्यान रखते हुए दोस्तों अपन अपनी ट्रिक को इस पर अप्लाई करेंगे। आपको और कई तरह की ट्रिकें मिलती है यूट्यूब पर, उनसे आप कंफ्यूज हो जाएंगे, आपको याद नहीं रहेगी कि कितनी ट्रिकें बन जाएगी अलग अलग नाम से बनाओगे। तो दोस्तों अपना सिंपल फंडा है कि क्वेश्चन में ही ट्रिक उसी में छिपी हुई है, उसी से अपन पूरा लिंक बनाएंगे और अपने को याद आ जाएगा। चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अपन लेते हैं पीतल। अब पीतल में दोस्तों पीतल जैसे बनी हुई है कॉपर और जिंक के मिश्रण से, तो अपनी ट्रिक है पीताजी। देखिए ये कैसे बनी। पीतल का आपने पी ले लिया, कॉपर का ता ले लिया, कि कॉपर को कॉपर या तांबा बोलते हैं, इसका ता ले लिया आपने, जिंक का जी ले लिया, तो पिताजी। अब ये तो याद रखना बहुत सिंपल है, पिताजी। आगे चलते हैं। जैसे कासा बना हुआ है कॉपर प्लस टिन से, तो इसको भी वैसे ही कासा का का ले लिया, कॉपर का का ले लिया और टी ले लिया, का टी, मतलब काका को टी पिला के आओ। एक बहुत अच्छी ट्रिक है पिताजी काका टी। चलो आगे चलते हैं दोस्तों। नाइक्रोम मिलकर बना हुआ है Na प्लस Cr से, तो नाइक्रोम का ना ले लिया, निकिल Na निकिल का नी ले लिया, क्रोमियम का क्रो, ना नी क्रो। अब नानी क्रो में से दोस्तों कौवा भी होता है, तो छोड़ कोई बच्चे कहे नानी क्रो, नानी को दिखा रहे हैं आप, पेड़ पे बैठा हुआ कोई कौवा, नानी करो। तो ये बन गई ट्रिक अपने को सिंपल याद हो रहा है पिताजी काका टी नानी करो, जिसमें अपनी ट्रिक निकलती जा रही है दोस्तों। ऑप्शन में देखते ही आप यूँ पहचान लोगे। चलो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। रोल्ड गोल्ड, तो ये मिश्रण है कॉपर प्लस एल्यूमिनियम का। तो इसकी क्या ट्रिक बनाई है अपने ने, गोल्ड कोए। गोल्ड मीन्स होता है दोस्तों सोना, सोने के कोए। तो क्या बात है, सोने की चिड़िया तो भारत था, लेकिन यहाँ सोने के कोए। तो आपको डायरेक्ट याद रखना है, रोल्ड गोल्ड नाम आपको ऑप्शन दिख जाए तो कोए देखो। अब कोए मतलब कॉपर एल्यूमिनियम, इसका एल्यूमिनियम, तो आपको याद हो गया वही। फिर चलते आगे दोस्तों, जर्मन सिल्वर। अब ये मिश्रण है कॉपर प्लस जिंक प्लस निकिल का, तो इसकी ट्रिक क्या बनाई, नीता जज। क्या बात है दोस्तों, देखते ही याद हो रही आपको, नीता जज। नीता नाम की लड़की है, उसको जज बना दिया है, तो इसी में छिपा हुआ है सब कुछ। इसी ट्रिक आपको इसी से ही ऑप्शन में पूरा लिंक बैठ जाएगा ऑप्शन पे। जैसे इसका ज ले लिया, कॉपर का ता ले लिया, जिंक का ज, जिंक पे लिखते हैं इसको जस्ता, जिंक को जस्ता अपने को ऊपर पढ़ा था, जिंक को जस्ता बोलते हैं, उसका ज ले लिया, और निकिल का नी ले लिया, तो ट्रिक बन गई नीता जज। इसी से पूरा एक साथ याद, एक फ्लो में याद रखो, नीता जज। चलो दोस्तों आगे चलते हैं। गन मेटल, ये मिश्रण है कॉपर प्लस टिन प्लस जिंक, तो इसकी ट्रिक बनाई अपन गन टिका जी। याद रखिए आप, एक बार दो बार तीन बार बोले इसको, आपको यूँ याद हो जाएगी, गन टिका जी। इसी के अंदर अपना पूरी ये सब कुछ कवर हो रहा है इसके अंदर।
कॉपर का ले लिया, टिन का टी ले लिया, जिंक का जी ले लिया, गन का तो गन टी का, इसी में आपको सब कुछ सभी चीज़ें इसके अंदर समा गई इसी ट्री के अंदर। ऊपर इस नीता जज, इसमें गन टिका जी, गोल्ड कोवे, नानी करो, काका टी, पिताजी, यूँ होती जा रही है दोस्तों ये। चलो दोस्तों आगे इसी प्रकार आगे बढ़ते हैं। ड्यूराल्यूमिन, वैसे दोस्तों इसको याद करने में बहुत कठिन है, MnCuMgl, उल्टे सीधे हो जाएंगे ये, कोई कॉपर से क्या लिख दिया, कोई क्या लिख दिया, लेकिन एक ट्रिक में ये सब कुछ समझ आएंगे। ट्रिक क्या है दोस्तों, मन क्यों मांगे ओल, मन क्यों मांगे ओल। मन क्या मांगता है, मन ड्यू पीना, ड्यू दोस्तों अपनी इच्छा होती है ड्यू पीने की, तो अपन मन मांगता है ड्यू पीने की इच्छा हो रही है, तो इसी पर बहुत शानदार ट्रिक बनी है। तो ड्यू, तो यहाँ से ड्यूरामिल से ड्यू बना लिया अपने ने, Mn से मन बना लिया, कॉपर से क्यू बना लिया, Cu डायरी सी से क्यू, Mg से मांगे, एल्यूमिनियम से ऑल, तो ट्रिक बन गई मन क्यों मांगे ऑल। चलो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। सोल्डर, टाँका या फ्यूज तार, इसी एक ही नाम है सब तीनों के। इसको सोल्डरिंग, इसको टाँका बोलते हैं, इसको फ्यूज तार भी बोलते हैं। ये मिश्रण होता है Pb प्लस Sn, Pb प्लस Sn, Pb प्लस Sn। अब Pb को लेड बोलते हैं, लेड Pb या सीसा, इसी का नाम है लेड Pb या सीसा। तो इसकी क्या ट्रिक बनाई, फ्यूज से अपने इसका एप फल ले लिया, इसका ये ले लिया, इसका ये ले लिया, तो ट्रिक बन गई फट्टीले। डायरेक्ट एक दो बार बोलो दोस्तों, फट्टीले फट्टीले फट्टीले, आप जिंदगी भर नहीं बोलोगे ऐसी ट्रिक है, फट्टीले फट्टीले। आगे चलते हैं दोस्तों। कांस्टेंटम, कांस्टेंटम ये मिश्रण है कॉपर प्लस निकिल का। अब इसकी भी ट्रिक ऐसे बना लो, कांस्तानी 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 कांस्तानी, एक दो बार मुँह से बोलिए तो याद हो जाएगी, कांस्तानी। अभी मैं देख ली तो आप इसको ट्रिक आपको जैसे एग्जाम में ये याद आएगी। अब इसे कैसे, तानी मतलब तांबा जरूर होगा ऑप्शन में, निकिल भी होगी नीचे, अपना आप टिक लगा दोगे आप। इसी प्रकार दोस्तों इस्पात, स्टील, इसको क्या बोलते हैं, स्टील दूसरा नाम। ये मिश्रण है Fe प्लस सी, Fe प्लस सी, तो Fe से अपन डायरेक्ट इसको बना सकते हैं लिंक, FeC, फेंक, फेंक, ट्रिक बनी है फेंक। तो दोस्तों स्टील होती है, जब तो इसको काम लेते हैं तो काम लेते हैं, खराब होने के बाद इसको फेंकते हैं, इससे क्या काम आता है, कोई काम नहीं आती, लोहा तो बिक जाता है, स्टील के बर्तन क्या काम आते हैं, फेंकने में काम आते हैं। तो इसको डायरेक्ट याद रखते हैं अपना, फेंक, FeC, फेंक। तो दोस्तों अपने ने ये 10 मिश्रण धातु देखिए, इनको अपने ट्रिक से लिंक किया है। तो दोस्तों इसी तरह आप इनको 2-3 बार प्रैक्टिस कीजिए, तो आपको याद होती चली जाएगी। और दोस्तों मेरा चैनल है, आप इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, और बेल आइकन पर बटन